हेलो गाइस, सबनों सत श्री अकाल। और गाइस शाम का टाइम है और बहुत ही जोरदार तूफान आया। देखो तुम देख सकते हो वीडियो विच कि कितनी तेज़ हवा चल रही, बहुत ही तेज़ हवा सी। हवा नहीं अंधेरी, तूफान सी एक हिसाब का। बहुत गर्मी हुई पई सी 2 दिन की, रात में भी बहुत तूफान आया सी और गर्मी। और बादल भी तुम देख सकते हो कि बिजली भी चमक रही है। आसमान से देखो बहुत ही प्यारा व्यू दिख रहा है और नेरी इतनी तेज है कि बहुत ही ज़्यादा। और जिस तरह अंधेरी आती है लाइट भी बंद हो जाती है। 2-3 दिन इस तरह ही शायद रहेगा क्योंकि न्यूज़ में भी दिखा दिया। और गाइस थोड़ा वीडियो भी मेरी नहीं आ रही क्योंकि मन ही नहीं कर रहा वीडियो बनाने, व्यूज़ नहीं आ रहे। इस करके वीडियो काफ़ी बनी हुई है पर वीडियो पाने का मन ही नहीं कर रहा यूट्यूब से क्योंकि वीडियो वायरल ही नहीं हो रही। और गाइस तुसी फुल वॉच करया करो, सब्सक्राइब भी करो, लाइक कर दिया करो। और देखो तुसी प्लांट्स देख सकते हो क्यारी विच किस तरह हिल रहे, कितनी जोर भी आ रहा है। हुण असीं उपर आ गए टेरेस पे और बरसात स्टार्ट हो गई सी। और अब तुसी देख सकते हो बरसात कि कितनी ज़्यादा बरसात आ रही है। शायद कैमरे में तुहानू नहीं दिख रहा होगा। और यह हुण नैक्सट डे का व्लॉग है जी। तो हुण मैनू करनी है दोपहर के खाने की तैयारी। तो दूध भी आ गया सी। मॉर्निंग का व्लॉग मैं नहीं बना पाई क्योंकि अंधेरी का बहुत ही खलारा सी, वो मैं संभाल रही सी। तो पूरा कट्टा कट्टा होया पिया सी उपर भी नीचे और नीचे वाले फ्लोर पर भी। तो अज पूरी क्लीनिंग की, नाश्ते का भी नहीं मैं बना पाई। तो हुण दोपहर का टाइम है, मैं सोच रही सी कि राजवीर नूं सर्दी है तो मैं सूजी का कड़ाह बना ला। और यह बैंगन है जो साढ़े किचन गार्डन के उतारे हुए, तो मैं सोच रही हूँ कि दोपहर की सब्जी विच आलू बैंगन बना लेनी है। तो नाल सूजी का कड़ाह रवा सीरा जिन्हों बोलते आपां बना लाँगे। तो वो काफ़ी फायदेमंद हुंदा है खांसी विच और सर्दी अगर हुई हो तो। हुण मैं राजवीर लिए बना रही क्योंकि राजवीर जल्दी आ जाएगा। राजवीर स्कूल दे उहदे एग्जाम हो रहे हैं तो आ जाता है 10:30 11 11:30 जिस तरह भी। अगर ट्रैफिक ना हो तो जल्दी आ जाता, ट्रैफिक हो तो लेट आता है। तो हुण जो टाइम है वो हो गया है 11 सवा 11 का हो गया है। तो जब तक राजवीर ने आना तब तक सूजी का कड़ाह बन जाना है तो राजवीर खा लेगा। और अज जशनप्रीत का 12th का भी रिजल्ट आ गया है। अज बहुत ही खुशी वाला दिन है साडा। अज गुरुवार है तो अज जशनप्रीत का रिजल्ट भी आ गया है। जशनप्रीत के 75% मार्क्स आए 12th विचों। हुण देखो अगे वो की करदा है। तो मैं हुण जिस तरह यह बन जाएगा उस तो बाद आपां दोपहरे मैं सब्जी विच आलू बैंगन ही बनाने वाली हाँ। आटा भी गुनना है, वो भी मैं इस तो बाद मैं सब कराँगी। और मैं तुहानू बाहर का दिखानी। हुण फिर वापस तो बरसात आनी स्टार्ट हो गई है, जोर की हवा आई है, अंधेरी आ गई है। ए देखो अचानक हुणे मैं जिस तरह क्लीनिंग की है कुछ भी नहीं सी, धुप निकली हुई सी तो अचानक तो इन्नी जोर की तूफान जिहा आया है तो मीटर की भी वो विंडो खुल गई बंद हुई। और यह देखो कितनी तेज़ बरसात आ रही है। और तुसी देख सकते हो फ्लोर कितना गला हो गया है। हुणे मैं दी सफाई करके गई सी।
बस भुन गया है कड़ा सूजी सूजी बस भुज गई है। तो हुण असीं इहदे च शक्कर पा देनी है जिन्ना सानू मिठा चाहिए है। मैं ज़्यादा मिठा नहीं बनावांगी, नॉर्मल ही बनावांगी। तो हुण इहदे च पानी पा देंगे हैं। तो बस इन्हें बस हिलाते रहना कि ये लम्स ना बन जान। और दोनों बच्चे मेरे बहुत खुश हो के सूजी का कड़ा खा लेंदे ने, उन्होंने बहुत अच्छा लगता है। तो नाल उन्होंने भी बहुत अच्छा लगता है जो आप उपमा बनाने सूजी तो बस इन्होंने हो जाना, फिर मैं कवर कर देना। तो देखो कितना पानी हो गया, थोड़ी बरसात घट हुई है। मैं इदा सोच रही कि वाइपर के नाल ना पानी निकाल देनी है, क्योंकि इत्थे इकट्ठा हो जाता है, फिर बच्चों ने भी आना है तो वही गिले पैर अंदर चले जाने हैं। तो ये देखो राजवीर आ गया है। राजवीर ने बोले अपने शूज़ उतारना हो फिर अंदर जाइए।